हाय गाइस, हेलो एंड वेलकम बैक माय चैनल लव ब्यूटी ऑन ड्यूटी। तो गाइस मेरा आज का वीडियो होने वाला है एक रिक्वेस्टेड वीडियो, जिसमें इंडिया चैनल की तरफ से मुझे रिक्वेस्ट भेजा गया है कि मैम प्लीज़ पैरासूट हेवी हेयर ऑयलिंग का वीडियो डालिए। तो हेवी हेयर ऑयलिंग का वीडियो ऑलरेडी मैं अपने चैनल पे डाल चुकी हूँ, बट इस बार वीडियो थोड़ा सा डिफरेंट होने वाला है। डिफरेंट इसलिए होने वाला है बिकॉज मुझे बोला गया है कि मैम प्लीज़ दादी मम्मी की स्टाइल में आप हेवी हेयर ऑयलिंग का वीडियो डालिए। सो रिक्वेस्ट मैं उनकी यहाँ पे एक्सेप्ट कर रही हूँ और उसी का वीडियो आप लोगों के साथ पे शेयर कर रही हूँ। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से यही बोलूँगी, वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो चलते हैं वीडियो में और जान लेते हैं इस हैवी हेयर ऑयलिंग के बारे में। सो लेट्स गेट स्टार्टेड।